मैं हूँ बेटा यूम्यू 4501 और है मुझसे कोई ज्यादा भोकाली। बाप को भेज, तेरी बस की बात नहीं है, क्योंकि मैं हूँ स्वराज 744 XT। मेरे फैंस हो तो वीडियो में कमेंट और शेयर करो, और अगर मेरे फैंस हो तो वीडियो को लाइक और फॉलो करो। मेरा इंजन 2434 सीसी प्लस 45 HP का पावर देता है, और तेरा? अच्छा। बेटा मेरा इंजन तुझसे ज्यादा 3478 सीसी प्लस 50 HP का पावर देता है। मेरी टॉप स्पीड 30 किलोमीटर प्रति घंटा है, और तेरी? बेटा मेरी टॉप स्पीड तुझसे ज्यादा 32 किलोमीटर प्रति घंटा है। मेरा प्राइस 9 लाख रुपए है, और तू अपना बता। बेटा मैं तो तुझसे सस्ता 7 से 8 लाख रुपए में